यह पागल लड़का आंखों में पट्टी बांधकर इन लोगों के ऊपर तीर चला रहा होता है कि इतने में लड़की बोलती है कि मेरे पेट में दर्द हो रहा है, क्या मैं घर जा सकती हूँ। लेकिन यह औरत इसे डांटना लग जाती है और जबरदस्ती करने की कोशिश करती है कि तभी यह लड़की यहाँ पर आ जाती है और कहती है कि तुम लोग इस लड़की को परेशान मत करो, और इसे लेकर चली जाती है। जिसके बाद ये लड़का देखता है कि एक लड़की आराम से सो रही होती है। फिर ये अपनी माँ को बोलता है कि माँ, मुझे इस लड़की से शादी करनी है। जिसके बाद यह लड़की शादी के जोड़े में इस लड़के के साथ बैठ जाती है और यह औरत इसे जबरदस्ती शादी करने के लिए कहती है कि उतने में लड़की यहाँ से भाग जाती है। इसके बाद ये लड़का कुर्सी पर बैठकर खाता है और अपने मुंह का निकालकर इन लोगों के ऊपर फेंकने लग जाता है कि तभी लड़की आकर इन लोगों के ऊपर स्प्रे कर देती है। और जब ये लोग ऑफिस में आते हैं तो ये लोग सेलिब्रेशन करते हैं। जिसके बाद इन दोनों को बांधकर इसके ऊपर पेपर बॉल से मारने लग जाते हैं कि तभी ऑफिस का मालिक यहाँ पर आ जाता है और कहता है कि तुम्हारी हरकतों के घर में तुम्हें नौकरी से निकल रहा हूँ।